हेलो मिस्टर गोविंद, प्लीज पिक अप द कॉल। गोविंद जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर गोविंद, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। गोविंद जी, आप किस काम में व्यस्त हैं? गोविंद जी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर गोविंद, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर गोविंद, प्लीज पिक अप द कॉल। जल्दी से फोन उठाइए गोविंद जी, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज पिक अप द कॉल गोविंद जी, प्लीज पिक अप द कॉल।